السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله وقال تعالى في مقام آخر ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا صدق الله العظيم قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين عزيزان محترم اس سے قبل کی جو امتیں اس دنیا میں آئی امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے والی جو امتیں تھیں وہ ان کی عمریں طویل تھی کسی کی 500 سال کسی کی 700 سال کسی کی 300 سال چنانچہ حضرت نوح علیہ السلام کے تعلق سے آتا ہے کہ آپ کی عمر تو 950 سال تھی پھر وہ لوگ طاقت و قوت کے اعتبار سے بھی بہت زیادہ تھے اور مضبوطی کے اعتبار سے بھی بہت زیادہ تھے اب یہ جو امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو عمریں ہیں وہ عمریں بھی مختصر اور پھر طاقت و قوت کے اعتبار سے بھی یہ امت کمزور اور ضعیف ہے چنانچہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے ترمذی کی حدیث ہے اعمار امتی ما بین 60 الی 70 کہ میری امت کی عمریں جو ہے 60 سے 70 سال کے درمیان ہیں اور جو اس سے آگے بڑھ جائے تو بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ اس کے بعد کوئی زندہ رہے اور بعض تو ایسے ہوتے ہیں بعض تو بچپن میں ہی اس دنیا سے چلے جاتے ہیں اور بعض جوانی تک رہتے ہیں جوان ہونے سے پہلے اس دنیا سے چلے جاتے ہیں بعض آخر تک بڑھاپے تک زندہ رہتے ہیں چنانچہ خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے جس آیت مبارکہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا اس میں اللہ رب العزت انسان کی زندگی کے مراحل کو بیان کرتے ہوئے فرما رہا ہے وَنُقِرُّ فِي الْأَرْحَامِ مَا نَشَاءُ إِلَىٰ أَجَلٍ مُسَمَّى کہ ہم باپوں کے نطفے کو ماؤں کے پیٹوں میں ایک مدت مقررہ تک ہم رکھتے ہیں ایک وقت مقررہ تک رکھتے ہیں وہ اس کے بعد 9 مہینے کم از کم 9 مہینے زیادہ زیادہ اور آس پاس اس کے 8-7 جو بھی ہے تو بہرحال ایک مدت مقررہ تک کیا کرتے ہیں ماؤں کے پیٹوں میں نطفے کو بچے کو مختلف مراحل سے گزارتے ہوئے جو ہے نا وہ رکھتے ہیں جب وہ مدت پوری ہو جاتی ہے اب وہ بچہ اس دنیا میں نہیں بلکہ اس دنیا میں رہنے کے قابل ہو جاتا ہے تو اللہ رب العزت ثم نخرجکم طفلا ہمیں اسے ایک بچے کی شکل میں ہمیں اس دنیا میں ہم اسے لاتے ہیں اس دنیا میں لانے کا مقصد کیا ہوتا ہے تاکہ وہ اپنی زندگی کو مکمل کرے یعنی ثم لتبلغوا اشدکم تاکہ تم اپنی جوانی کی عمر کو پہنچو ثم قرآن کریم میں ایک مقام پر آیا ہے ثم لتکونوا شیوخا تاکہ پھر تم بڑھاپے کی عمر تک کیا کرو پہنچو ایک دوسری آیت میں ہے خطبے کے بعد میں نے جس آیت میں پڑھا تلاوت کی اس میں فرمایا ثم لتبلغوا اشدکم تاکہ تم جوانی تک تم زندہ رہو جوانی تک کی عمر تک تم پہنچو اس کے بعد فرما رہا ہے ومنکم من یتوفا من قبل تو بعض لوگ وہ ہوتے ہیں جوانی سے پہلے ہی اس دنیا سے کیا ہوتے ہیں چلے جاتے ہیں ومنکم من یرد الی ارذل العمر اور بعض وہ ہوتے ہیں جو ہے عمر بڑھاپے تک بالکل کھوسٹ عمر تک بڑھاپے کی کھوسٹ عمر تک بالکل کمزوری کی عمر تک یعنی آخری بڑھاپے تک کیا کرتے ہیں پہنچ جاتے ہیں جب وہ بڑھاپے تک پہنچ جاتے ہیں تو ان کی حالت یہ ہوتی ہے کہ جاننے کے بعد بھی وہ لا علم ہو جاتے ہیں مطلب یہ ہے کہ ان کی یادداشت کمزور ہو جاتی ہے وہ تمام چیزیں بھول جاتے ہیں جو کچھ انہوں نے جوانی میں سیکھا تھا یا جانا تھا وہ کیا ہے اب ذہن میں باقی نہیں رہتا اور طبیعت میں جو ہے نا
एक बचपने की कैफियत आ जाती है, सोच समझ वो चीज़ ख़त्म हो जाती है। इसी वजह से कहा जाता है पचपन बचपन कहते हैं, पचपन बचपन। पचपन की उम्र में आने के बाद आदमी की कैफियत, जहनी कैफियत क्या हो जाती है, आज़ा के एतबार से भी, जिस्मानी एतबार से भी, जो है ना फिक्री एतबार से, अखल के एतबार से भी वो बचपन हो, बचपन बचपन में आ जाता है। क्योंकि बचपन में जिस तरह वो कमज़ोर था, खुद से उठ नहीं सकता था, चल नहीं सकता था, और जो है ना फिर नहीं सकता था, ताकत उसके पास नहीं थी, कमज़ोर था, इसी तरह वो बुढ़ापे में भी क्या होता है, कमज़ोर हो जाता है। जिस तरह बचपन में अक्लो होश नहीं थी, उसको समझ बूझ नहीं थी, लिहाजा अब बुढ़ापे में आने के बाद भी उसको उतनी समझ बूझ तमीज़ क्या हो जाती है, ख़त्म हो जाती है। तो बहरहाल एक चिड़चिड़ी कैफियत भी पैदा हो जाती है। तो कुरान करीम की इस आयत मुबारका में इंसान की ज़िंदगी के चार मरहले बयान किए गए हैं। एक मरहला तो दुनिया में आने से पहले का है, जो माँ के पेट का मरहला है। दुनिया में आने के बाद उसकी ज़िंदगी के तीन मरहले बताए गए हैं। तिफला, बचपन का ज़माना, लितबलुगु अशुद्दकुम, जवानी का ज़माना, वमिनकुम मन युरद्दु इला अर्दरिल उम्र, एक बुढ़ापे का ज़माना। ये तीन ज़माने, तीन दौर इंसान की ज़िंदगी के हैं, तीन दौर इंसान की ज़िंदगी के हैं, बचपन, जवानी और बुढ़ापा। पैदाइश से लेकर तकरीबन 12 से 15 साल तक का जो उम्र का जो वक्त वफा होता है वो बचपन का दौर होता है। फिर 12 से 15 साल से लेकर तकरीबन 35 से 40 साल तक जो उम्र का जो वक्फा होता है वो जवानी का होता है। एक मरहला जवानी का आगाज़ का होता है, एक मरहला जवानी के इख्तिताम का होता है। फिर 40 साल के बाद अब बुढ़ापे का आगाज़ हो जाता है, और बुढ़ापे में एक ज़माना बुढ़ापे का होता है, इब्तदाई ज़माना बुढ़ापे का होता है, और फिर जो है ना आखिरी जो ज़माना होता है, आखिरी उम्र, वो खूसट बुढ़ापे का होता है। खूसट, एकदम कमज़ोर, बिल्कुल इंतहाई दर्जे के बुढ़ापे का जो है ना वो ज़माना होता है, जो आखिरी ज़माना होता है। तो बहरहाल आम अंदाज में देखा जाए तो इंसान की ज़िंदगी के तीन दौर है, एक बचपन है, और एक जवानी है, और एक बुढ़ापा है। जैसा कि एक वो कहा जाता है, बचपन खेलकूद में खोया, जवानी ऐश में जो है ना सोया, और बुढ़ापा देख के रोया। ये तीन ज़माने होते हैं, बचपन, जवानी और बुढ़ापा। बचपन में जो है बच्चा जो है वो बिल्कुल हर फिक्र से आज़ाद होता है, कोई उसकी ज़िम्मेदारी नहीं होती, कोई टेंशन उसको नहीं होता, कोई फिक्र नहीं होती, ना घर की ज़िम्मेदारियां होती हैं, ना बाहर की ज़िम्मेदारियां होती हैं, ना तालीम की ज़िम्मेदारियां होती हैं। मगर आजकल बच्चों की किस्मत ख़राब है, 3 साल से स्कूल में जाकर तालीम की ज़िम्मेदारियाँ उस पर डाल रहे हैं। हमारा जब वक्त था तो 5 साल से पहले स्कूल में दाखिला नहीं देते थे, 5 साल तक खेलते कूदते ज़बरदस्त रहते थे, उसके बाद 5 साल के बाद स्कूल में डाले तो रोते थे जाने के लिए, चंद दिन रोते थे, उसके बाद फिर क्या हो जाता था, सिलसिला शुरू हो जाता था। तो अब तक बच्चों की किस्मत में खेल भी जो है ना नहीं रहा। तो बहरहाल और वो माहिरे तालीम जो हजरत है उनका कहना भी यही है कि बचपन का जहन तालीम के लिए 5 साल में तैयार होता है, बच्चे का जहन 3 साल में ले आके उसको क्या कर दे रहे हैं, ये माँ को, माँ बाप, क्योंकि माएँ क्या हो गई, माँ बच्चे क्या हो गए, माँ बाप के, माओं के वास्ते बोझ बन गए। चलो ले जाके स्कूल में डाल लियो, एक 2 घंटे 4 घंटे जो है ना एक टाइम तक, सुबह से लेकर 9 बजे से 8 बजे से लेकर 12 बजे तक 1 बजे तक कम से कम जो है ना ये पुट्टे से छुटकारा मिल जाता, ये सताता नहीं करता नहीं, सुकून से जो है ना घर में रह सकते, लिहाजा उसके बाद लिख जा दो। तातीलात में क्या करो, गरमाई कोर्स में डाल दो, खत्म, 1 महीना सुकून, तातीलात का भी सुकून मिल जाता। तो बहरहाल ये हमारा जो है ना मिजाज बन गया। तो बहरहाल खुलासा गुफ्तगु ये है कि बचपन का ज़माना, बचपन के ज़माने में बच्चे की कोई, बच्चे पर कोई जिम्मेदारी नहीं होती। हम लोग बचपन में एक नज़म पढ़े थे बचपन के हवाले से कि बचपन का ज़माना भी क्या खूब ज़माना है, आज़ाद है फिक्रों से, गम पास नहीं आता। तो ये बचपन का दौर होता है, बच्चे पर तो कोई ज़िम्मेदारी नहीं होती, लेकिन उस वक्त माँ बाप की ज़िम्मेदारी बहुत ज़्यादा होती है, ख़ास तौर पर माँ की ज़िम्मेदारी बहुत ज़्यादा होती है, क्योंकि माँ औलाद का पहला मदरसा होता है, माँ की गोद औलाद का पहला मदरसा होता है। तो लिहाजा माँ की तरबियत की ज़िम्मेदारी होती है कि वो बच्चे को इस उम्र में जैसी तरबियत देगी वैसा बच्चा निकल, जवानी में उसके असरात ज़ाहिर होंगे, बुढ़ापे तक वो असरात ख़त्म नहीं होंगे, क्योंकि बच्चे का जहन जो है ना कद नक्शी फिल हजर की तरह होता है, यानी पत्थर की लकीर की तरह होता है। बचपन में उसे जो बात जहन में बिठा दी जाए, जो उसके जहन साजी की जाए, वो जवानी और बुढ़ापे तक जो है ना वो उसी पर रहता है। तो अलगर्ज़ अज़ीज़ान मोहतरम, बतलाना ये मकसूद है, बचपन में बच्चे की तो कोई ज़िम्मेदारी नहीं होती, लेकिन माँ बाप की जिम्मेदारी होती है कि उसकी सही तरबियत दी जाए, और यही तरबियत, अच्छी या बुरी तरबियत, उसके लिए बीज का काम करती है। वो बीज जिस तरह होगा आगे चलकर जो है ना दरख्त भी वैसे होगा, और उससे फल भी मिलेंगे। सही बीज डालोगे तो फलदार दरख्त मिलेगा, और उसके फल से दुनिया मुस्तफीद होगी, और अगर बीज गलत होगा तो खारदार दरख्त, कांटेदार दरख्त पैदा होगा, फिर वो हर एक के लिए दर्द सरी बन जाएगा। तो अलगर्ज तो माँ बाप की जिम्मेदारी होती है कि ये उम्र में बच्चों की सही तरबियत दे, उन्हें
उन्हें दीनी तरबियत दे, चूँकि जो है ना उसकी इस्लामी तरबियत दे, कलिमे सिखाए, दुआएँ सिखाए, बुज़ुर्गों की ज़िंदगी के बचपन के वाक़ियात सिखाए, सहाबा और जो है ना सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का जो बचपन का हिस्सा है वो जो है ना वो हिस्सा उन्हें सुनाए, इस्लामी अहकाम से उन्हें बाखबर करे, और स्कूल में जाने से पहले जो है उनको जो है ना इस्लामी जहन साजी करके उनका जहन इस्लाम की कद्र और उसकी अजमत और इस्लाम का मुकाम उनके दिल में बिठा दे। क्योंकि आजकल जो है ना, पहले ज़माने में स्कूलों में अखलाकियात की तालीम होती थी, जो है ना अच्छी तालीम जो है ना होती थी, अच्छा काम करना, किसी की मदद करना, माँ बाप के साथ हुस्न सुलूक करना, रिसाला दीनियात जो आपके पास पढ़ी है उठाकर कभी, रिसाला दीनियात जो है ना, अब वो रिसाला दीनियात में वही इसी तरह की जो है ना बातें हैं, दुआएँ हैं, बुज़ुर्गों के वाकियात हैं, माँ बाप के अखलाक के साथ कैसा रहना, भाइयों के साथ कैसा रहना, ये अखलाकियात की तालीम पहले जो है ना एक बाज़ाबता एक घंटा होता था। आज अखलाकियात अखलाकियात कुछ भी नहीं है आजकल। आजकल जितने भी स्कूल हैं या तो वह मुशरिकाना मिशनरी है या तो जो है ना ईसाइयत वाली मिशनरी है, वहाँ सिवाए बेहयाई के और अखलाक सोच चीज़ों के कोई सिखाई नहीं जाते। उसको ये मालूम है कि वैलेंटाइन डे कब है उसको मालूम है, लेकिन सरकार की मीलाद का दिन उसे मालूम जो है ना नहीं होता, सरकार की पैदाइश का दिन क्या है नहीं मालूम होता, फिर वो जो रोज़ डे कब है, वो डे कब है, ये डे कब है, सब चीज़ें उसको मालूम है। गैर मुस्लिमों की ईद और त्यौहार के वो चीज़ें मालूम है उसे, लेकिन इस्लामी जो है ना त्यौहार और इस्लाम के मुक़दस दिन क्या है उसे जो है ना नहीं मालूम। तो अलगर्ज अजीज़ान मोहतरम, तो ये आजकल स्कूलों में जो तालीम का एक अखलाकी ज़रिया था वो ख़त्म हो चुका है। तो लिहाजा आज माँ बाप की ज़िम्मेदारी और ज़्यादा बढ़ जाती है कि वो बचपन में इस्लामी तरबियत बच्चे को करें और उसको बचपन में उसकी जहन साजी करें, इस्लाम की कद्र, सहाबा और अहले बैत और बुजुर्गान दीन ने इस्लाम के लिए क्या कुर्बानियाँ दी थी, और इस्लामी बादशाह जैसे सलाहुद्दीन अयूबी है, मोहम्मद बिन कासिम है, ऐसे जो इस्लामी जो बादशाह गुजरे हैं उनके बहादुरी के कारनामे और उन्होंने जो है ना कैसा किया था, उन्होंने कैसी हुकूमतें की, कैसा अदल इंसाफ के साथ काम किया, वो कैसी इंसानियत दोस्त वाला मिजाज रखते थे, वो जो है ना बच्चे को उसकी तालीम और तरबियत दी जाए, वो बातें सुनाई जाएँ, खुद माँ बाप सुनाएं, नहीं सुन सकते नहीं सुना सकते तो फिर जो है ना वो उलमा की महफिल में लाए, जुमा में बयानात होते हैं आमतौर पर, जुमा के बयानात में बच्चों को लाए और ला कर जो है ना उन्हें सुनाएं, और कभी मस्जिद में महल्ले की मस्जिद में कहीं बयान वगैरह होता है तो वहाँ पर जाकर उन्हें सुनाएं, ताकि इस्लाम की बातें उनके जहन में बैठे और इस्लाम की अजमत उनके दिल में बैठे, ताकि आगे चलकर जो है ना इस्लाम की कदर उसको हो और वो उसका जहन बिल्कुल खाली ना हो। क्योंकि बच्चे का जहन बिल्कुल वाइट ब्लैंक पेपर की तरह होता है, अगर हम उस पर इस्लाम की तहरीर लिख देंगे तो फिर आगे जाकर वो किसी और तहरीर को कबूल नहीं करेगा, अगर हम ये तहरीर नहीं लिखेंगे तो आगे कोई ईसाई या कोई मुशरिक अपनी तहजीब वहाँ पर क्या कर देगा, लिख देगा। तो लिहाजा बचपन में बच्चे के ऊपर तो कोई जिम्मेदारियाँ नहीं होती, लेकिन माँ बाप की जिम्मेदारी होती है कि उसकी बुनियाद सही रखे, इस्लाम की बुनियाद पर रखे, अकायद के एतबार से हो, आमाल के एतबार से हो, वालिदैन की अजमत के हवाले से हो, बड़ों की अजमत के हवाले से हो, अखलाकियात के हवाले से हो, उसकी सही तरबियत करे, तो फिर उसके बाद आगे चलकर वो एक जो है ना बेहतरीन नमूना बनेगा और सबके लिए राहत का सबब बनेगा, वरना फिर वो खुद के लिए भी एक कामयाब इंसान क्या कर सकेगा, नहीं बन सकेगा। तो जब ये तरबियत होगी तो फिर जवानी में जब जाएगा तो वो माहौल से मुतासिर नहीं होगा, और होगा भी तो क्या थोड़ी सी आपकी जो है ना नसीहत से वो क्या करेगा, फिर लौट कर आ जाएगा, अगर फिर उसके बाद जो है ना उसका बुढ़ापा भी इसमें बेहतरीन होगा। लेकिन हो रहा क्या, इंसान की ज़िंदगी का जो नौजवानी का जो दौर है, बचपन का दौर तो खिल कमज़ोरी का दौर है, बच्चा कुछ कर नहीं सकता, बुढ़ापे में भी इंसान कुछ कर नहीं सकता, लेकिन जवानी का एक दौर ऐसा है जिसमें इंसान की अक्ल भी मुकम्मल होती है, ताकत भी मुकम्मल होती है, अज़ायम और हौसले भी मजबूत होते हैं, उस वक्त इंसान के अंदर एक ख्वाहिश होती है, कुछ कर गुजरने की ख्वाहिश होती है, कुछ करने की, एक नाम कमाने की या दुनिया में कुछ नया करने की ख्वाहिश होती है, मुसीबतों का सामना करने की ख्वाहिश होती है और ज़ालिम के जुल्म को रोकने की ख्वाहिश होती है, और जो है ना दुनिया में भलाई और कोई कारनामा करने की जो है ना वो ख्वाहिश भी होती है, ताकत भी होती है, और मुसीबत का सामना करने की भी ताकत होती है। तो ऐसे वक्त में जबकि इंसान मुकम्मल तौर पर हर चीज का कामिल तौर पर एक नमूना होता है, तो उस इंसान को जो है ना अच्छे रास्ते की तरफ अगर मोड़ दिया जाए तो वो दुनिया के लिए बेहतर साबित होगा, खुद घर वालों के लिए भी, महल्ले वालों के लिए भी और दुनिया वालों के लिए भी। अगर उसकी सही तौर पर उसको ना मोड़ा जाए, जहन साजी ना की जाए, तो वह हर एक के लिए दर्द सरी क्या करेगा, बन जाए। तो लिहाजा किसी भी कौम की तरक्की, मुल्क की तरक्की नौजवानों पर मुनहसिर है। जिस कौम और मुल्क के नौजवान बेहतर हों, वहाँ की वो मुल्क भी तरक्की करेगा, वो कौम भी तरक्की करेगी, और दुनिया में वो कौम जो है ना बड़ी कामरान कामयाब व कामरान रहेगी। जो है ना जंग अजीम के बाद जापान का क्या हाल हो गया था,
जापान का क्या हाल हो गया था, जापान की हालत तो वहां पर जो है ना बम गिराए गए थे, न्यूक्लियर बम, आज तक भी वहां बच्चे जो है ना अब नॉर्मल पैदा होते हैं, घास नहीं होती, और जापान के पास कोई बड़ी फौज भी नहीं है, लेकिन जापान ने देखा फौज की तैयारी के बजाय टेक्नोलॉजी पर उन्होंने तरक्की की, और आज दुनिया में बड़े दूसरे नंबर पर या पहले नंबर पर टेक्नोलॉजी में जापान है। आप कोई भी चीज लेना है मेड इन जापान मतलब लेके फौरन रख लेते हैं, आपको इतना भरोसा है। तो पूरी गिरी हुई हालत से वो लोग कैसे उठे, उन्होंने तालीम को अपनाया, अपनी औलाद को तरबियत दी, अपनी दुनियावी एतबार से ही सही उन लोगों ने जो है ना एक कोशिश और जिद्दोजहद की, और पूरा तबाह होने के बाद भी वो मुल्क आज फिर दुनिया की जो है ना साथ कांधे से कांधा मिलाकर चल रहा है। क्यों? उनके पास जिद्दोजहद है, उनके पास टाइम की पाबंदी है, सेकंडों और मिनटों तक को मेंटेन करते हैं वो लोग। हमारे पास है, हमारे बच्चे तो कट्टों पर बैठकर घंटों गुजार देते हैं, रात में सेलफोनों पर चैटिंग करते हुए मुसलमान बच्चे कई जो है ना घंटे बसर कर देते हैं। वक्त की तो हमारे पास कोई कदर ही नहीं है, और तरबियत का तो कोई निज़ाम ही नहीं है। तो अलगर्ज अजीज़ान मोहतरम, कोई भी आप तारीख उठाकर देखिए, तारीख में आप देखेंगे तो जिस कौम का जो है ना कि नौजवान जो है ना अगर जो है अगर मजबूत हो, और अगर जिस कौम के नौजवान अगर सही हो, तो फिर वो कौम तरक्की याफ्ता होगी, वरना फिर जिस कौम के नौजवान अगर पीछे रह जाएं और जो है ना काहिल और सुस्त हो जाएं, और जिनके जिद्दोजहद का जज्बा अगर उनके अंदर ना हो, तो फिर वो नाकारा वो कौम कभी तरक्की नहीं करेगी, क्योंकि बच्चे और बूढ़े मिलकर किसी कौम को तरक्की नहीं दे सकते। इस्लाम की तारीख आप उठा कर देखें, 40 साल की उम्र में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान नबूवत फरमाया, सरकार ने ऐलान नबूवत फरमाया, उसके बाद जो है ना मुसलमान नमाज भी पढ़ते तो छुप कर पढ़ते थे, दीन की तबलीग और इशाअत भी करते तो छुप छुप के करते थे, और ऐसा कई अरसा गुजर गया, मुसलमान जो है ना बिल्कुल गोशा नशीनी में इबादतें होती थी, गोशा नशीनी में छुप छुप कर जो है ना दीन की तबलीग और इशाअत का काम होता था। लेकिन उमर फारूक रजी अल्लाह तआला जैसा नौजवान जब इस्लाम को मिला, तो जो ही उमर फारूक रजी अल्लाह तआला इस्लाम लाए, आपने कहा कि या रसूल अल्लाह का इस्लाम हक पर नहीं है, तो सरकार ने फरमाया बिल्कुल हक पर है। तो फिर जो है ना कहा कि हम फिर छुप छुप कर इबादत क्यों करें, आज के बाद काबतुल में जाकर काबतुल्ला में नमाज अलल ऐलान अदा करेंगे, अलल ऐलान दीन इशाअत दीन की तबलीग और इशाअत का काम होगा। एक नौजवान ने जो है ना इस्लाम को गोशा नशीनी से बाहर ला लिया, पब्लिक में इस्लाम जो है ना लोगों के दरमियान ला लिया, ये नौजवानों के कारनामे होते हैं। आपने ऐलान कर दिया, सुनो उमर मुसलमान हो चुका है, अगर कोई अपनी बीवी को बेवा बनाना चाहे, अपने बच्चों को यतीम बनाना चाहे, तो वो मुसलमानों से बरसरे पैकार हो। उसके बाद अलल ऐलान नमाज होने लगी, अलल ऐलान दीन की इशाअत का काम होने लगा। ये होते हैं नौजवानों के कारनामे। मोहम्मद बिन कासिम जो हज्जाज बिन यूसुफ का कमांडर था, जो ताइफ में पैदा हुआ था, अरब में ताइफ में 72 में पैदा हुआ था, वो 17 साल में माहिर कमांडर बन गया था, और जब सिंध के दरिया पर दाबेल जो सिंध का दरिया है, सिंध के दरिया पर मुसलमानों की एक कश्ती लूट ली गई थी, और बच्चों और औरतों को मुसलमान जो है ना कैद करके कैद खाने में वहां के राजा ने डाल दिया था, हज्जाज बिन यूसुफ ने मोहम्मद बिन कासिम का कमांडर बनाकर भेजा, वो लश्कर लेकर आया, सिंध के तकरीबन इलाके फतह कर दिया, और खुद जो है ना उस राजा की फौज से लड़कर उसे मार डाला, उसे खत्म कर दिया, और फतह याब हुआ। एक 18 साल नौजवान ने यह काम किया दूसरे मुल्क से आकर। सलाहुद्दीन अयूबी, क्या सलाहुद्दीन अयूबी ने बैतुल कुस्तुनतुनिया को जो फतह किया, क्या तारीख उठाकर देखिए कभी, कुस्तुनतुनिया को का मामूली काम नहीं था, कुस्तुनतुनिया को फतह करना, अच्छे अच्छे कई लोग आए वापस चले गए हार गए, लेकिन जो है ना कुस्तुनतुनिया को सलाहुद्दीन अयूबी ने फतह किया। वो नौजवान जब उठकर खड़े होते हैं, हिम्मत और हौसले के साथ खड़े होते हैं, तो फिर वो कौम की तकदीर बदल कर रख देते हैं, बशर्ते कि वो नौजवान ऐसे जियाले नौजवान हमारे अंदर पैदा हो। और वैसे जियाले नौजवान अगर पैदा होना है, तो फिर हमें तरबियत की ज़रूरत है, नौजवानों को इस्लाम की तालीमात की ज़रूरत है, और अहलुल्लाह की और उलमा की सोहबत की ज़रूरत है, और नेक लोगों की सीरत बयां की ज़रूरत है। तो लिहाजा आज हमारा मामला कैसा है, हम देखें बचपन में से लेकर बच्चा छोटा, जब छोटा बच्चा होता है, थोड़ा जो है ना बच्चा ज़रा बड़ा होता है, होश होता है। मैंने तो जो है ना ऐसे बच्चों को देखा, 6-7 साल के बच्चे हैं, 6-7-8 साल के बच्चे सेलफोन में बिल्कुल माहिर नजर आ रहे हैं, अरे यूट्यूब पे वो बना रहे हैं साइट अपनी, वो बना रहे हैं, वो क्या कहते हैं उसको, यूट्यूब पे अपना वो बना रहे हैं, चैनल बना रहे हैं, है उम्र क्या 10-12 साल का, फेसबुक पे अपना अकाउंट बना रहा है, और सेलफोन में इतना माहिर है, बड़े लोग पीछे हैं।
अगर वही जो महारत, वो क्यों, ये महारत क्यों आई उसके पास, सिर्फ इस वजह से, ये मां की लापरवाही का नतीजा है, मां की लापरवाही का नतीजा है। अरे चुप सतारा, जान दे, ठीक है काम करने दे रहा, बल्कि सेलफोन हाथ को दे दिए। अब वो सेलफोन चलाते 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 वो इतना माहिर हो गया, इतना माहिर हो गया कि जो है ना वो क्या गया, उसको फेसबुक पे अकाउंट बना रहा, जो है ना यूट्यूब पे का माहिर हो गया, हर चीज का माहिर हो गया। यही वक्त अगर वो किसी दीन की तालीम में देता, या कोई इस्लामी तालीम में अगर उसको मिलता, यही वक्त कोई जो है ना दीनी तरबियत में होता, तो उन कहां से कहां निकल जाता था। तो ये मां की गलती ने उसे इतना माहिर बना दिया कि मां उसकी शरारत से बचने के लिए चंद लम्हे उसको क्या कर दी थी, फोन दे दी थी। तो वो फोन में चलाने में इतना माहिर हो गया कि बड़े लोग भी क्या हो गए, उसके पीछे हो गए। छोटे छोटे बच्चे एंड्रॉइड फोन जो है ना, एप्पल फोन इस्तेमाल कर रहे हैं, और ऐसे जो है ना उनको वो चीजें मालूम है जो बड़ों को भी क्या है, मनोबसावकात मालूम नहीं होती। क्योंकि वो वक्त वैसा होता है कि उसमें बच्चे सीखते हैं और उसको जो है ना बहुत ज्यादा उसको ये करते हैं। तो लिहाजा ऐसे वक्त में उनकी सही तरबियत की जाए तो वो एक माहिर जो है ना मुसलमान बनकर निकल सकते हैं। लेकिन उस वक्त को हमने ऐसे फोन के हवाले कर दिया। अब फोन में क्या है, वो देख रहे हैं कार्टून्स देख रहे हैं, कार्टून्स में कभी छोटा भीम आता, कभी बड़ा भीम आता। मैंने नहीं देखा, बच्चों से सुना, कहीं बोलिए मुसाब भी देखे क्या बोल के, समझे। हाँ, तो बहरहाल छोटा भीम कहते हैं, बड़ा भीम कहते हैं, वो गैर मुस्लिमों के जो मजहबी जो कहानियां हैं वो उसके अंदर है, रामायण का तस्किरा है, महाभारत को कार्टून में है जो है ना, फिर गेम्स है, गेम्स है, बच्चे गेम्स गेम्स के इतने आदि हो गए हैं कि माँ बाप अगर गेम्स से रोकने जाएं तो फिर माँ बाप के ऊपर ही रिवर्स हो जा रहे हैं, या रो रहे हैं, या शरारत कर रहे हैं, या फुला। आप देखे ना पबजी खेलने जाके कई बच्चे खुदकशी भी कर लिए। तो ये उम्र जो तरबियत की थी वो फोन के हवाले हो गई। अब उन्होंने फोन से अच्छा सीखा, बुरा सीखा, जो भी सीखा सीखा। अब उसके बाद जब जवानी की उम्र में मदरसे में गए, मदरसे में भी पूरा ईसाई जहनियत का जो है ना माहौल उन्हें मिला, मुशरिकाना जहन का उन्हें माहौल मिला। उसके बाद नतीजा क्या हुआ इसका, नतीजा ये हुआ कि बहुत से खराबियां आ गई, लेकिन दो बातें मैं आपके सामने रखता चलूं। सबसे पहली खराबी तो ये आ गई कि वो इस्लाम अपने आप को मुसलमान बोलने से शर्मा रहा है, इस्लामी तर्ज जिंदगी गुजारने से शर्मा रहा है, दाढ़ी छोड़ने से शर्मा रहा है, पैंट टीशर्ट छोड़ने से शर्मा रहा है, नमाज पढ़ने से शर्मा रहा है, और अच्छे नेक काम करने से क्या कर रहा है, इस्लामी किसी भी मामले को अपनाने से क्या कर रहा है, वो शर्मिंदगी महसूस कर रहा है। उसका पूरा जवानी का पूरा वक्त जो बनने का था, दुनिया व आखिरत बनाने का जो टर्निंग पॉइंट था, वो हेयर स्टाइल में निकल गई। फुला खान की हेयर स्टाइल में, फुला खान की ड्रेसिंग, फुला खान का हेयर स्टाइल, फुला खान के पूरे अंग्रेजों और फिल्मी हीरोओं और फिल्मी हीरोइनों और मॉडलों की जो है ना हमारे बच्चे और बच्चियों में, उनकी तकलीद में, और उनकी जो है ना उनकी जिंदगी, उनका लाइफ स्टाइल गुजारने में जो है ना वो क्या हो गई, गुजर गई। उन्हें ये तो नजर आ रहा है, कोई मॉडल की जिंदगी नजर आ रही है, फिल्मी हीरो का हेयर स्टाइल नजर आ रहा है, और फिल्मी हीरो की जो है ना जिंदगी नजर आ रही है, लेकिन दूसरी तरफ ये नहीं आ रहा कि वही ही फिल्मी दुनिया से बहुत से लोग बाइक जो है ना छोड़कर दीन की तरफ आ गए हैं। जिनको समझ आ गई कि ये दुनिया की चमक, ये जो फिल्मी दुनिया है, ये दुनिया की चमक जो है ना ये एक धोखा है, वो समझ गए, वो उस दुनिया से जो है ना लौट कर आ गए, दीन की तरफ आ गए। जिन्होंने हकत को हकीकत को समझ लिया वो लो। लेकिन इस तरफ नजर नौजवान की नहीं है, क्योंकि एक बात मैं आपको बतलाता चलूं, आप आम बात बता रहा हूं, इंसान जिंदगी में कितना भी कर ले, कितना भी नाफरमानी कर ले, कितना भी कर ले, कितना भी आदमी जो है ना गुनाह कर ले, कुछ भी कर ले, क्या भी कर ले, लेकिन बुढ़ापे में वो आखिर क्या करता है, वो दीन की तरफ आता है, नमाज की तरफ आता है, हज की तरफ आता है, वो आता है। क्यों? इसलिए कि हकीकत यही है। अगरचे कि दूसरी बात यह है कि हकीकत उस पर बुढ़ापे में खुल रही है, यह अलग बात है, लेकिन हकीकत यही है। यह हकीकत को जो जितना जल्दी समझ गया वो उतना कामयाब हो गया, जो जितना देर से समझा वो उतना नुकसान में रहा। तो नतीजा क्या निकला, मुसलमानों के पास, नौजवानों के पास कोई मकसद नहीं है, कोई जिद्दोजहद के लिए कोई नमूना नहीं है, और कुछ करने की उमंग और जज्बा नहीं है। नतीजा क्या निकला, जिंदगी हेयर स्टाइल में गुजर गई, जिंदगी ड्रेसिंग में गुजर गई, जिंदगी गाड़ियों की रेस में गुजर गई, और जिंदगी जो है ना ऐश परस्ती में गुजर गई, और जिंदगी जिनाकारी में गुजर गई, जिंदगी शराब पीने में गुजर गई, जिंदगी ड्रग्स में गुजर गई, जिंदगी लड़कियों के पीछे गुजर गई जो हाथ नहीं आई। हाथ आई भी तो जिंदगी पर झगड़े, नहीं आई तो जिंदगी खत्म। अरे जिस
लड़की जो बेवफा लड़की की मोहब्बत में जो दीवाना हो गया, अगर सरकार के मोहब्बत में, अगर अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत में होता तो एक विलायत के दर्जे पर पहुंच जाता था। उसकी मोहब्बत में ना तुझे दुनिया मिली ना आखिरत मिली, ना वो मिली ना तुझे जो है ना तेरी दुनिया का सुरखरू ही, तो जिंदगी भर वो परेशानी में रहा, दीवाना बनकर फिरता रहा। तो लिहाजा ये तरबियत हमें नहीं मिली, तो नतीजा क्या निकला? जवानी में जो दुनिया और आखिरत बनाने के लिए टर्निंग पॉइंट था, नौजवानों में जो है ना दीन से दूरी की वजह से उनके पास ना कोई मकसद दे रहा, बस उनका जहन क्या बन गया, उनका दीन, अपने आप को दीनदार कहने में शर्मा रहे हैं, दीन को मुसलमान कहने में शर्मा रहे हैं, और उनको फिर सितम बालाए सितम उन्हें यह सोच दी गई कि अगर दुनिया में तरक्की करना है तो तुम्हें इंग्लिश पढ़ना जरूरी है, दुनिया में तरक्की करना है तो दुनिया के साथ चलना है, दुनिया में तरक्की करना है तो तुम्हें साइंस और टेक्नोलॉजी को अपनाना है। इस्लाम के जो उसूल है, इस्लाम की जो तालीमात है, वो बड़ी पुरानी तालीमात हैं, वो अपडेटेड नहीं है, दुनिया की जो नई साइंस और टेक्नोलॉजी को तुम्हें ये करना है। तो इस्लाम मुसलमान क्या समझ रहा है, आज दुनिया के साथ चलने में मेरी कामयाबी है, इंग्लिश सीखने में मेरी कामयाबी है, साइंस और टेक्नोलॉजी जो है ये एक तरक्की याफ्ता ईजाद है, इस्लाम में बहुत ही पुरानी चीज़ें हैं, ये एक जहन इंसान का, एक नौजवान का बन रहा है। अजीज़ान मोहतरम, मैं आपको बतलाता चलो, दुनिया में आज भी ऐसे ममालिक है जहाँ इंग्लिश का कोई मुकाम नहीं है, वहाँ तालीम भी होती है तो मादरी तालीम मादरी जुबान में होती है। आप चाइना में जाइए, जापान में जाइए, या तुर्की में जाइए, दीगर मुकामात पर जाइए, वहाँ इंग्लिश को कोई इतनी अहमियत नहीं दी जाती, लेकिन वहाँ जरिए तालीम खुद मादरी जुबान है, वहाँ जरिए तालीम अरब जो है ना खुद मादरी जुबान है, सऊदी अरब में जाइए अरबी जरिए तालीम है। तो बहरहाल अजीज़ान मोहतरम, इंग्लिश आज हम समझ रहे हैं कि इंग्लिश सब कुछ है, और साइंस जो है ना, साइंस और टेक्नोलॉजी एक नई चीज़ है, लिहाजा इस्लाम में ऐसी अब जो है ना मॉडर्न चीज़ों का कोई तस्करा नहीं है, कोई उसूल नहीं है, ये हमारी गलत फहमी है अजीज़ान मोहतरम। सबसे पहले ओपन हार्ट का तस्करा तसव्वुर देने वाला इस्लाम है। मेराज में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सीना चाक किया गया, खल्वे मुबारक को बाहर निकाला गया, फिर उसको सिया गया, और स्टिचिंग के जो है ना निशानात भी सरकार के जिस्म मुबारक पर मौजूद थे। तो ये ओपन हार्ट सर्जरी का तसव्वुर देने वाला पहले इस्लाम है, और पहले ये तसव्वुर देने वाला कि सीने से दिल बाहर निकालने के बाद भी इंसान जिंदा रहता है, ये तसव्वुर देने वाला इस्लाम है। आज साइंस क्या कर रही है, इस्लाम का दिल निकाल कर एक जो है ना आईने में रख रही है और दिल धड़क रहा है, हम उसको बड़ा समझ रहे हैं, अरे ये तो हमारे पास वाकिया मेराज में हुआ सो वाकिया है। और सीने का जो तसव्वुर है ये भी जो है ना इस्लाम में आज से 1400 साल पहले है, और इंसान मुख्तसर से वक्त में एक महीने की मुद्दत तय कर सकता है, ये वाकिया मेराज में बताया गया जो आज जहाज के हवाले से हो रही है। और ये तसव्वुर इस्लाम ने दिया कि इंसान जमीन से ऊपर भी उड़ सकता है, तो लिहाजा ये भी वाकिया मेराज ने तसव्वुर दिया। हमारे जो है आज तुम देखोगे जिस इंग्लिश को तुम जो है ना जिस इंग्लिश को तुम कामयाबी का जरिया समझ रहे हो, जिस जो है ना साइंस और टेक्नोलॉजी को अपडेटेड समझ रहे हो, अरे आओ ये तो जो है ना खैरात लेने वाले लोग हैं जो साइंसदान हैं। आज जिन साइंसदान अंग्रेजी साइंसदानों की तुम जो है ना तहकीकात पर उछल रहे हो और जिनकी तहकीकात पर फख्र कर रहे हो, अरे ये तो खैरात लेने वाले हैं। इसके पीछे की दीवार को देखो, जहाज बनाने वाला भी पहला मुसलमान था, ऑपरेशन के टूल्स ईजाद करने वाला भी पहला मुसलमान था, का जो है ना उसूल निकालने वाला भी पहला मुसलमान था। तारीख उठाकर देखो, तुम्हारे सामने अंग्रेजी दानिश्वरों की दीवार खड़ी कर दी गई है, लेकिन ये जिससे खैरात लेते हैं, खैरात देने वाले वो मुसलमान है। उन्होंने ना तो इंग्लिश पढ़ी थी ना उन्होंने कोई टेक्नोलॉजी, बल्कि ऐसी इजादात की थी, जाहिर सी बात है वो मुसलमान थे, तो मुसलमान थे तो कुरान और हदीस को देखा उन्होंने, सहाबा की जिंदगी पर तहकीक की, अहादीस पर तहकीक की। मैंने अभी आपको बतलाया कि ओपन हार्ट का जो है ना तसव्वुर इस्लाम में है, और दिल को चीरने का तसव्वुर इस्लाम में है, स्टिचिंग का तसव्वुर इस्लाम में है, और दागने का तसव्वुर इस्लाम में है, और बीमारी का जो है ना इलाज आप हदीस तिब्बे नबवी भी उठाकर देखिए। आज तिब के जो उसूल है बुनियादी उसूल, उन उसूल से मुबारका में आपको तिब्बे नबवी भी मिलेंगे। बात यह है हम पढ़े नहीं, क्यों? हमारे जहन को यह बतला दिया गया, यह जो दीवार दिख रही है भिखारियों की, जो दीवार जिन्होंने मुसलमान साइंसदानों से खैरात लेकर मुसलमान साइंसदानों ने ईजाद किया, तो यह थोड़ा आगे बढ़ा दिया, उसको एक नमूना दे दिए, देते ही हमने क्या समझा हकीकत में यह है। परवरिश करने वाली मां को देखकर समझिए कि यह मां है, लेकिन पैदा करने वाली को भूल गए।
ये हमारी नादानी है और तुम्हें माहौल वैसा बना दिया गया है। ये जहाज का ईजाद ये अंग्रेजी साजदा है, वो उसका ईजाद ये बुजिद वो अंग्रेजी साजदा है, लेकिन उससे पहले के वांटेडली और जानबूझकर तुम्हें हम मुस्लिम जो है ना साइंसदानों से तुम्हें क्या कर दिया गया, दूर रख दिया गया और तुम्हारे जहन में ये बतला दिया गया कि देखो आज तुम जमाने में तरक्की करना चाहते हो तो इन अंग्रेजों की जो है ना तालीमात पढ़ोगे, इनकी तहकीकात पढ़ोगे तो जो है ना ये है। इस्लाम में कुछ भी नहीं है, इस्लाम में तो फरसुदा उसूल है, पुराने कदीम उसूल है, इस्लाम को अपडेट होने की जरूरत है। याद रखिए इस्लाम हर जमाने में अपडेटेड रहा है, इस्लाम की तरक्की इस्लाम में वो उसूल बयान किए गए हैं, कयामत तक दुनिया चांद नहीं सूरज नहीं आसमान तक चली जाए, हर एक का मसले का हल इस्लाम में मौजूद है, हर एक का नमूना इस्लाम में मौजूद है। आज इलेक्ट्रॉनिक मीडिया प्रिंट मीडिया है, सरकार ने खुद हज्जतुल वदा में फरमा दिया था फल युबल्लिगि शाहिदुल गाइबा, यहां जो मौजूद है वो दूसरों तक पहुंचाए, इसी को तो दराए इब्लाग कहते हैं। इस्लाम में तसव्वुर हुक्मरानी भी है, इस्लाम में जंगी उसूल भी है, इस्लाम में जंग का तरीका भी है, इस्लाम में जंग की कमांडिंग भी है, इस्लाम में जो है ना महसूलात का निज़ाम भी है, इस्लाम में सियासी निज़ाम भी है, इस्लाम में माशी निज़ाम भी है। आज से 1400 साल पहले सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर निज़ाम बना कर दे दिया, लेकिन हम भिखारी हैं कि दूसरों से भीख ले रहे हैं, जबकि हमें खैरात देने वाला बनाकर बनाया था, हमें दुनिया को खैरात देने वाला बनाकर भेजा गया, हमें वो निसाब दिया गया, हमें वो तालीम दी गई, लेकिन हम अपनी तालीम को नहीं समझ सके, दूसरे भिखारियों से भीख ले रहे हैं हम। इंतहा तो ये है, जो भिखारी मुसलमानों से भीख लिए थे उन भिखारियों से भीख लेकर हम फख्र कर रहे हैं। तो ये नतीजा ये हुआ, इस्लामी तरबियत, इस्लामी मुकामात, इस्लामी साइंसदानों को पढ़िए। आप मेरा एक बात बता रहा, नौजवान जो तालीम याफ्ता है पढ़िए इस्लामी साइंसदानों को, कि जहाज का मूजिद कौन है, ऑपरेशन के टूल्स बनाने वाला कौन है, और ये जितने भी साइंसदान हैं पुराने साइंसदान आप आज भी मौजूद है उनकी तारीख, तो हम जो है ना चैटिंग से फुर्सत मिले तो पढ़ेंगे ना। फिल्में प्रोग्राम देखने से, गेम खेलने से फुर्सत मिले तो पढ़ेंगे ना। तो लिहाजा ये चीज, ये तरबियत जो है ना बचपन में मिलनी चाहिए थी लेकिन नहीं मिली, लेकिन अभी भी देर नहीं हुई। हम इस दारी में नौजवान क्या करें, तवज्जो दें। इस्लामी जो साइंसदान गुजरे हैं, अरे ज्यादा दूर की क्या बात बता रहे हैं, हिंदुस्तान में पहला मिसाइल मैन कौन है, टीपू सुल्तान। उन्होंने कौन सी ज्यादा साइंस और टेक्नोलॉजी पढ़े थे, उनकी ईजाद को देख के खुद अंग्रेज हैरान हो गए थे। दूसरा मिसाइल मैन कौन है, परसों का अब्दुल कलाम। तो अजीजाने मोहतरम, तो खुलासा गुफ्तगू में बताना यह चाहता हूं कि जब इस्लामी तरबियत नहीं मिली, इस्लाम का क्या मुकाम है, इस्लाम कितना अपडेटेड मजहब है, ये जब हमारे को ये बचपन में ही तरबियत नहीं मिली, तो नौजवान जब नौजवान हो गए तो फिर नौजवान होने के बाद वो दीन से मुसलमान अपने आप को कहराने से शर्माने लगे और इस्लाम को एक कदीम मजहब, एक कदीम फिक्र रखने वाला मजहब करार दिया गया, और ये इंग्लिश को और साइंस और टेक्नोलॉजी को जो है ना ये बहुत बड़ा अहमियत दी जाने लगी, आपको इस्लाम के मुकाबले मिलाकर इसको खड़ा कर दिया गया, और हम हैं कि उसके पीछे भागते जा रहे हैं, भागते जा रहे हैं। भिखारी के पीछे हम भाग रहे हैं। समझाने के लिए एक मिसाल दूं मैं, एक अमीर एक सखी आदमी था, वो खैरात दे रहा था, तो एक भिखारी जाकर उसके पास से खैरात ला लिया। हम वो भिखारी के पीछे भाग रहे खैरात दे बोल के, होना क्या चाहिए था, उस सखी के पास जाते तो आपको भी भीख मिल जाती थी। भिखारियों के भीख लेकर हम अपने आप को बड़ा समझ रहे हैं, जबकि जिनके पास आप भीख ले रहे हैं तहकीक की या जो है ना इल्म की, वो खुद भी भिखारी है मुसलमान साइंसदानों के। तो हमारा जहन उस तरफ से मोड़ दिया गया, क्यों, क्योंकि हमारे पास इस्लाम की तारीख, इस्लाम की ख्वाह वो जंगी तारीख हो या साइंसी हवाले से तारीख हो या जो है ना दीन इस्लाम की तबलीग इशाअत के हवाले से हमारे असलाफ के जो कारनामे हैं वो हमारे पास बिल्कुल नहीं है। ना माँ बाप ने वो तालीम दी, ना मदरसों में वो निसाब मिला, ना कभी जुमा में या जलसों में आने की हमें तौफीक हुई, जहाँ हमें लाया गया बचपन से। तो बहरहाल अब उसके बाद किधर भी नहीं है तो फिर क्या मिलेगा, जो सामने आया वही सही समझेंगे। हमारा जहन कैसा हो गया, साफ पेपर की तरह हो गया, तो वो जहन जो है ना उस पर सामने वाले ने अपनी तहरीर लिख दी, अपना अकीदा लिख दिया, अपना कल्चर लिख दिया, अपनी तहजीब सकाफत लिख दिया, और साथ ही साथ ये भी लिख दिया कि इस्लाम एक फरसूदा और कदीम मजहब है, अब इस दुनिया में तरक्की के लिए वो तरक्की के तकाजे पूरा नहीं कर सकता। हमने उसको समझ लिया और इस्लाम से दूर होते चले गए। नतीजा क्या निकला इस्लाम से दूरी का, नतीजा क्या निकला, ना हम एक कामयाब मुसलमान बन सके,
ना एक कामयाब औलाद बन सके, ना एक कामयाब बाप बन सके, ना एक कामयाब शौहर बन सके, ना एक कामयाब भाई बन सके, ना एक कामयाब मुल्क का बाशिंदा बन सके। ना हमारे अंदर इल्म है, ना हमारे अंदर दूरंदेशी है, ना हमारे अंदर ये तमीज़ है कि हमारे लिए क्या भला है क्या बुरा है, ये काम के अंजाम और नतायज क्या निकल सकते हैं, कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं, सिर्फ जज्बात है, जिहालत है। जिहालत बहुत खतरनाक चीज़ है। जिहालत की मिसाल एक बारूद की तरह है, अगर उसके साथ अंगार अगर जज्बात अगर हो जाए तो फिर वो बारूद क्या करता है, काड़ी माचिस के काम करता है। जिहालत के बारूद पर अगर इंसान हो फिर साथ ही साथ उसके अंदर जज्बात हो तो वो जज्बात आग की तीली का काम करती है जिससे जिंदगी और दुनिया व आखिरत जल जाती है। तो अलगर्द अजीजान मोहतरम, तो सबसे पहले हुआ क्या, हम जब कमाने के लिए कदम रखे, किसी नौकरी करने के लिए हो या कहीं कारोबार के लिए हो, हमारे अंदर हराम हलाल की तमीज़ ख़त्म हो गई। कौन सा ज़रिया हलाल है, कौन सा ज़रिया हराम है, क्या चीज़ हराम है क्या चीज़ हराम नहीं है, क्या हलाल है क्या नहीं है, क्या सूद रिश्वत या दीगर माल को धोखा देना, तो नतीजा क्या निकला, झूठ भी बोल रहे हैं, धोखा भी दे रहे हैं, सूद भी खा रहे हैं, रिश्वत भी ले रहे हैं, सब जो है ना हराम चीज़ें सब कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि आपको मालूम ही नहीं है, मिलाश नहीं आपको दर्ज के हराम क्या है हलाल क्या है। तो हराम और हलाल की तमीज़ कारोबार में ख़त्म हो गई। माँ बाप का मुकाम क्या होता है वो ख़त्म हो गया। बड़ों का अदब क्या होता है वो मुकाम ख़त्म हो गया। मियाँ बीवी का रिश्ता क्या होता है, उसे कैसे निभाना चाहिए, वो सलीका ख़त्म हो गया। नतीजे में चार चार दिन शादी हो से चार दिन में तलाक हो जा रही है। एक बीवी को नहीं संभाल सक रहा उन क्या क्या वो क्या और क्या संभालेगा। बच्चे को तालीम भी दिला रहे हैं तो वो तालीम पर जो खर्च करना है वो बाप का हक है, उसको हक समझ के नहीं कर रहे, इन्वेस्ट का समझ इन्वेस्ट समझ रहे, ये पैसा लगा रहा हूँ मैं इन्वेस्ट कर रहा हूँ तो लिहाजा ये प्रोडक्ट क्या है, आगे कामयाब हुआ तो ठीक है, नहीं हुआ तो फिर है उसकी खराबी बच्चे की। तो बच्चों की तालीम, बच्चों की तालीम पर जो पैसा सर्व कर रहे हैं, बाज़ वालिदैन अपना हक समझ कर नहीं बल्कि एक इन्वेस्ट कर रहे हैं कि वो जो है ना वो प्रोडक्ट जो मुर्गी के बच्चा पालते हैं ना इस तरह फार्म के बच्चे पे पैसे लगाते हैं, इसको दाना डाल रहे हैं कल के दिन अच्छा बिकना अच्छा रेट आना उसका। इसका हाल भी इंसान का भी वही हो गया, हज़ारों देकर पढ़ाया पुट्टा सही नहीं निकला, लाखों रुपये खर्च किया मगर पास नहीं हुआ, अब देखो उसकी खराबी है। तो तालीम में भी ये तसव्वुर हो गया। इसी वजह से गालिबन अल्लामा इकबाल का शेर है, क्यों खूबू आए, क्यों खूबू आए माँ बाप के अतवार की, खू मतलब आदत, बू माने बू तो आपको मालूम ही है, क्यों खूबू आए माँ बाप के अतवार की, तिफल में तिफल में तिफल मतलब बच्चा, तिफल माने बच्चा, खू माने आदत, क्यों तिफल में क्यों खू तिफल में क्यों खूबू आए माँ बाप के अतवार की, दूध तो डब्बे का है तालीम है सरकार की। माँ बाप का दूध भी नहीं है तालीम भी नहीं है, निकला क्या सरकार की तालीम, डब्बे का दूध पिया माँ बाप का, डब्बे का दूध नहीं दिया माँ बाप का, माँ का दूध पिया तो वो एहसास भी रहता वो खिंचाव भी रहता, तो माँ बाप का खिंचाव भी नहीं है दूध भी नहीं मिला, हकीकत भी है ये आजकल, मैं ज़्यादा तफसील में नहीं जाना चाह रहा हूँ, जो शादीशुदा लोग समझ सकते हैं, बच्चों को पिलाने के लिए माँ के पास दूध भी नहीं है, डब्बे का दूध पी रहा सरकारी तालीम हासिल कर रहा, अब उन कैसा निकलेंगे आपको बताओ, ना माँ बाप के अखलाक आते हैं उसके अंदर, ना आदत आते हैं, ना कोई वो माँ बाप का जो है ना कोई आदत कोई अतवार उसके अंदर आते हैं। तो अलगर्द अजीज़ान मोहतरम, तो बताना ये मकसूद है, तो सबसे पहले इस्लाम की तालीमात से दूरी क्या हो गया, ये हमसे हराम और हलाल की तमीज़ को ख़त्म कर दिया गया। उसके बाद बड़ों का अदब ख़त्म कर दिया गया, बड़ों का अदब ख़त्म हो गया हमारे पास से, माँ बाप की खिदमत की सआदतमंदी हमारे पास ख़त्म हो गई। माँ बाप ने पढ़ाया लिखाया बहुत लिखाया, बच्चे बड़े हो गए बहुत काबिल बन गए, माँ बाप जब सहारा माँ बाप की ज़रूरत थी, माँ बाप को जो है ना बुढ़ापे में जब औलाद की सहारे की ज़रूरत थी, बच्चा एक बच्चा अमेरिका में है, एक बच्चा शिकागो में है, एक बच्चा इंग्लैंड में है, एक बच्चा लंदन में, लाखों कमा रहे हैं करोड़ों कमा रहे हैं, लेकिन माँ के हाथ को हाथ पकड़ने वाला कोई नहीं, एक नौकरानी को रख दिया उन पकारी खारी देरी चल रही। याद रखिए खाना पीना सब नहीं होता, बचपन में जो बूढ़े लोगों को जिस चीज़ की ज़रूरत होती है औलाद के करीब होने की, पोतरे और पोतरी के साथ रहने की, ये रिश्तों की जो खुशबू होती है, ये जो रिश्तों की जो उल्फत होती है, ये खाने पीने से ज़्यादा उनके लिए अहमियत होती है, क्योंकि ज़िंदगी की आखिरी उम्र की तन्हाई को, चूँकि वो कमाने के काबिल नहीं रहते, वो बाहर नहीं जा सकते, उनका वक्त जो गुजरता है सिर्फ घर में गुजरता है, उस तन्हाई को लिए आपको जो खाना पीना तो आप उनकी ज़रूरत पूरी से पूरी कर सकते हैं, लेकिन वो रिश्तों की तन्हाई जो दूरी है वो आप कैसे जो है ना पूरी करेंगे उसको।
जब माँ बाप बूढ़े हो गए, जब उन्हें औलाद के सहारे की जरूरत है बेटे कमाने के लिए, कभी लंदन में चले गए, कभी अमेरिका में चले गए, कभी शिकागो में, बहुत कमाया बहुत कमाया बहुत कमाया, लेकिन माँ का इंतकाल हो गया, बाप का इंतकाल हुआ, तो वक्त पे फ्लाइट तो नहीं मिलती, या तो वहाँ तो इजाज़त नहीं मिलती, उन जनाजे में भी हाजिर होने के काबिल नहीं रहा। क्या वो ज़िंदगी है, वो कमाई क्या है जो माँ के जनाजे में शरीक होने के काबिल नहीं बना सकी इंसान को, जो माँ की आखिरी बुढ़ापे में जो है ना सहारा बनने के काबिल नहीं बन। अरे तुमसे तो वो नौकरानी बेहतर है जो पैसे लेकर ही सही उसको सहारा दे रही थी। तुमने बेटे होने का हक क्या अदा किया, जिस माँ की उंगली के बगैर तुम चल नहीं सके, जिस बाप की उंगली के बगैर तुम दौड़ नहीं सके, जिस बाप के सहारे और माँ के सहारे के बगैर बड़े ना हो सके, आज उसी माँ बाप को सहारा करने के लिए बेसहारा करके आज तुम चले गए, बहुत कमा रहे हो दुनिया, क्या करते हो तुम दुनिया की, तुम्हारी औलाद भी अगर तुम्हें ऐसे ही छोड़कर चले जाएगी, क्योंकि तुमने एक दाग बेल डाली है, एक नमूना डाला है, तो फिर तुम्हारी औलाद भी उसी रास्ते पर चलेगी। थोड़ा कम ही सही यहाँ कमाते, माँ बाप के साथ रहते, उन्होंने तुम्हारी खुशी के लिए अपनी जो खुशियाँ बचपन में कुर्बान कर दी थी वो आज उन्हें देते, तो वो दुनिया में जब तक उनका मुकद्दर में ज़िंदगी थी तब तक खुशी खुशी तो रहते, वो खुशी तुम जो देते वो उस खुशी से बेहतर है जो अगर तुम उन्हें रोज़ाना सोना भी खिलाते तो वो फ़ायदा नहीं होता था। खाना पीना ही इंसान के लिए हर चीज़ नहीं होती। औलाद की कुर्बत, पोतरे और पुत्रियों पोतरियों की कुर्बत, नवासे और नवासियों की कुर्बत, खैर नवासे नवासी तो दूसरे घर के होते हैं, ये जो है ना ये कुर्बत, ये उनकी चाहत, उनका खेलता उनका खेलना उनका उठना, ये खुशी जो माँ बाप को आखिरी उम्र में होती है वो खुशी आप दुनिया की कोई दौलत देकर हासिल नहीं कर सकते। तो ये सब तालीमात कहाँ मिली, नहीं मिली, क्योंकि इस्लाम से, क्योंकि हमने सिखाया ही नहीं उन्हें बचपन में, उन्हें वो मुकाम दिया ही नहीं। शादी हुई, बीवी के शादी हुए से चार दिन के बाद झगड़े शुरू है, झगड़े हैं, सरकार और जो है ना अजवाज मुतहरात के दरमियान भी कभी ऊंच नीच नोक झोंक हुआ करती थी, लेकिन सरकार ने कभी किसी को तलाक तो नहीं दिया। इस्लाम ने तो बताया कि नाराजगी के तरीके क्या हैं, बीवी अगर सरकश हो जाए तो, नाफरमान हो जाए तो, उसका भी तरीका है सुधारने का भी, सरकार की सीरत मौजूद है, लेकिन वो पढ़े ही नहीं हम कहाँ हैं, उठा के डायरेक्ट तलाक दे दिए ख़त्म। जो जख्म दवा से ठीक हो सकता था उसको हमने ऑपरेशन करके उस पैर को ही काट दिया, क्यों, क्योंकि हमें नहीं मालूम कि वह दवा से कैसा ठीक करना है। सरकार का अजवाज मुतहरात के साथ ताल्लुक क्या था, कैसा था, आपको एक बात बतलाता चलो, आज दुनिया सरकार के, सरकार ने बहुत ज्यादा शादियां की, आपकी 11 अजवाज मुतहरात थी, इस पर दुनिया बहुत सी बुरी बुरी बातें कहती है, लेकिन जो है ना यहां बुनियादी मकसद सरकार की जिंदगी, सरकार की इतनी शादियां करने का बुनियादी मकसद क्या था कि वो अजवाज मुतहरात में से 11 में से कोई काली भी थी, कोई गोरी भी थी, कोई खूबसूरत भी थी, कोई गैर खूबसूरत भी थी, और कोई जो है ना बूढ़ी भी थी, कोई जवान भी थी, हर तरह के हर टाइप की खवातीन थी, और सरकार ने उन सबसे निकाह करवा कर दुनिया को बतला दिया कि अगर जो है ना बीवी खूबसूरत और नौजवान हो तो ही उसके साथ अच्छा सुलूक करो, यह जरूरी नहीं है, बीवी जैसी भी हो, वह खूबसूरत भी ना हो तो भी उसके साथ उसने सुलूक होना चाहिए, बदसूरत भी हो तो उसके साथ उसने सुलूक होना चाहिए, कम उम्र ही हो तो भी उसके साथ उसने सुलूक होना चाहिए, बड़ी उम्र की हो तो भी उसके साथ उसने सुलूक होना चाहिए। तो हर टाइप की बीवी अगर तुम्हारे पास किसी भी टाइप की हो तो लिहाजा सरकार का नमूना क्या था उस टाइप की बीवी के साथ, वो बताने के लिए सरकार ने कसरत अजवाज को फरमाया। तो अजीज़ान मोहतरम, तो खुलासा गुफ्तगु मेरी बताने का मकसद ये है कि जो है ना इस्लाम की तालीम हमें बुनियादी तौर पर नहीं मिली, तो असरात क्या हुए, नौजवान होकर भी मुसलमान जो है ना हरामकारी से नहीं बच सका, माँ बाप का अदब उसके पास नहीं है, दीन की अहमियत उसके पास नहीं है, नमाज रोज़ा ज़कात की उसके पास कोई अहमियत नहीं है, और जो है ना वो जो है ना बीवी के साथ निभाने का औलाद के हुकूक नहीं मालूम, बीवी के हुकूक नहीं मालूम, कारोबार कैसा करना नहीं मालूम, कुछ भी नहीं मालूम, बस जो है ना वो दुनियादारी में रहकर दुनियादारी में ही दुनिया से चला गया, जिंदगी गुजर गई 60-50-60 सारा जिंदगी, ना 5 कलमे याद हैं, ना जो है ना शरायत नमाज याद है, ना अरकान नमाज याद है, ना अजकार नमाज सही तौर पर याद है, ना कुरान देखकर तजवीद से पढ़ने आता है, पूरी जिस परवरदिगार ने 60 साल की जिंदगी दी थी उस 60 साल में हमने 60 मिनट में जितनी चीजें सीख सकते थे उतनी भी नहीं सीखी हम। फिर हमने क्या दिया दीन के लिए, हमने क्या दिया, जिस परवरदिगार ने हमें भेजा, जिंदगी दी, हर चीज दी, उसकी बंदगी का हक हमने क्या अदा किया।
तो अलगर अजीजा ने मोहतरम, आज मेरी गुजारिश यह है, अल्लाह मुझे भी वो तौफीक अता फरमाए, आपको भी वो तौफीक अता फरमाए। यह नहीं कहता कि मुझे इसलाह की ज़रूरत नहीं है, मुझे भी इसलाह की ज़रूरत है। आज ज़रूरत इस बात की है कि जिन जो साहिब औलाद हैं वो अपनी औलाद को दीनी तरबियत दें और दीनी बातें सिखलाएं। आज तो इल्म आम हो गया है, हर जगह आपको जो है ना, हर ज़बान में, हर लैंग्वेज में आपको इस्लामी तालीमा, सीरत की किताबें वही मिल रही हैं। बच्चों को बचपन से दीन की तालीम दे, या उलमा की सोहबत इख्तियार करें, या जलसों में ले जाएँ, जुमा में उलमा की तकारीर सुनाएँ, और ख़ुद भी जो है ना उनके तालीम दे, आदाब सिखलाएँ। बड़े आए तो सलाम करने के लिए कहे, बड़ों को जवाब देने से रोके, बुरा काम कर रहे हैं तो उन्हें अच्छे अंदाज में टोके और उनको एक तरबियत दे। तो लिहाजा ये ज़रूरी है आज अपनी औलाद को, यही बच्चे कल आपके सामने निकल कर उन्हें जो तालीम व तरबियत आपने दी थी वही जो है ना आपके लिए फ़ायदा मंद साबित होंगे। और ख़ुद हमें भी अपनी इसलाह करने की ज़रूरत है, हमें बचपन में वो तरबियत का मौका ना मिल सका तो हमें ज़िंदगी में टाइम निकाले, इस्लामी अहकाम को देखें, सुने और जो है ना पढ़ें। आजकल जो है ना YouTube पे भी उलमाए अहले सुन्नत के बयानात मौजूद है, औलिया अल्लाह की सीरतें भी आपको मिलेगी YouTube पे, सहाबा की सीरतों के उनवान से भी बातें आपको मिलेगी और इस्लामी तालीमात भी आपको मिलेगी, मसाइल भी मिलेगी, हर चीज़ इल्म आज आम है। बस तवज्जो ख़त्म हो गई, पहले तवज्जो बहुत ज़्यादा थी, इल्म आम नहीं था। एक एक हदीस को सीखने के लिए सहाबा इकराम सवों किलोमीटर जो है ना एक हदीस को हासिल करने के लिए जाते थे। आज हमारे एक बटन पर हर मालूमात हासिल है, लेकिन हम एक बटन दबाने के लिए हमारे पास टाइम नहीं है। तो अपने बच्चों को भी वो तरबियत दें, और बच्चों के जो इस्लामी प्रोग्राम है, फ़ोन देख रहे हैं, फ़ोन बच्चे को फ़ोन दे रहे हैं, ठीक है दे रहे हैं, देने के साथ उसे कुछ इस्लामी प्रोग्राम भी है बच्चों के, वो इस्लामी प्रोग्राम दिखाएं ताकि उसकी जहन साजी बचपन से इस्लामी मेयार पर हो। छोटे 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 जो इस्लामी तालीमात हैं वो वीडियो से, कार्टून में जो है ना, ऐसे छोटे छोटे जो इस्लामी हैं वो जो है ना दिखाए, तो उससे वो मिजाज बन जाए, बचपन में जैसा मिजाज बना वो उसी को पसंद करेगा। तो अब और ख़ुद भी जो है ना ज़िंदगी को बनाने की कोशिश करें, इस्लाम और हमारे असलाफ को जो है ना ये करने की कोशिश करें, और इन बच्चों को भी तरबियत दें ताकि जाके आगे नई नस्ल की वो भी तरबियत कर सके। तो आज ज़रूरत जो मुसलमान दीन से दूर होते हुए नज़र आ रहे हैं, दीन इस्लाम के नाम पर मुसलमान कहले से शर्मिंदा महसूस हो रहे हैं, और जो दीन इस्लाम को एक फरसूदा और ख़दीम दीन समझ रहे हैं, ये जो है ना उन्हें तरबियत का फ़ुकदान है, इस्लामी तालीम का फ़ुकदान है, हमारे इस्लाम की तारीख़ पर उनकी नज़र ना होने की अलामत है। इस्लामी बादशाह, इस्लामी सलातीन और जो है ना इस्लामी सहाबा इकराम और हमारे असलाफ की ज़िंदगियां उनसे पोशीदा है। आज उस चीज़ को समझने, पढ़ने की, आपको पढ़ने नहीं आता तो YouTube पे जो है ना आपको तालीमात भी हैं, वीडियोस भी हैं, वो तो समझ सकते हैं, टाइम तो निकाल सकते हैं। आज इल्म इतना आसान और आम हो गया है, सिर्फ टाइम निकालने की ज़रूरत है, आपको कुछ भी नहीं है। रोज़ाना रात में, ठीक है काम हो गया, सब हो गया, रात में रोज़ाना एक आधा घंटा सोने से पहले निकालिए। आज आपको बुखारी का पूरा दर्स मौजूद है, कुरान की पूरी तफसीर मौजूद है, फ़िका के पूरे मसाइल मौजूद हैं, औलिया अल्लाह की सीरतें मौजूद हैं, सहाबा की सीरतें मौजूद हैं, अहले बैत की सीरतें मौजूद हैं, खाली मारिए निकालिए, आपको हर चीज़ मौजूद है, सिर्फ टाइम निकालने की ज़रूरत है। पढ़िए, इनकी ज़िंदगियों को पढ़ने का असर ये होगा कि उससे दिल में इनखिलाफ़ पैदा होगा, दिल में एक कैफियत पैदा होगी, दिल में एक जज्बा पैदा होगी, क्योंकि वो बुज़ुर्गों की तालीमात, उनकी सोहबत का असर ये रखी, उनकी सीरत असर रखती है। क्योंकि सरकार ने ये फरमाया, अलमरउ अला दीनी खलीली ही, कि आदमी अपने दोस्त के दीन पर होता है, ख़्वाह वो उसका दोस्त ज़िंदा इंसान की शक्ल में हो, या किताब की शक्ल में हो, या किसी तकरीर की शक्ल में हो। जैसी जैसी तकरीरें सुनेंगे आप, वैसा वैसा जहन आपका बनता, जैसी किताब पढ़ेंगे आप, वैसा जहन बनता, जैसा दोस्त रखेंगे वैसा आपका जहन बनता है। तो अज़ीज़ान मोहतरम, तो ये समझने की ज़रूरत है, आप अपने बच्चों को दीनी तरबियत दीजिए। खाली नाजिरा कुरान पढ़ा के जो है ना, कुरान का नाजिरा पढ़ा के आप ये समझ रहे हैं कि मेरा बच्चे को मैंने दीन कहा खदा कर दिया, नहीं, वो भी हमारे पास दीन के लिए, हमारे पास साल में दो महीने हैं, हमारे पास दीन के लिए साल के दो महीने हैं, बच्चों के लिए गर्मा, बड़ों के लिए रमज़ान। गर्माई क्लासेस बस दीन के लिए हो, गर्मा की क्लास में से जो भी सीख लिया 40 दिन 30 दिन में वो ख़त्म, उसके बाद इंग्लिश मीडियम के लिए साल भर है। गर्माई तातीलात, बच्चे का जहन साल भर पढ़ के थक जाता, दिमाग ख़राब हो जाता, थोड़ा रेस्ट लेने दे बोल के जो है ना जो हुकूमत देती है, तो वो रेस्ट के औकात हमारे पास दीन सीखने के लिए है। और जब हुकूमत नौकरी तू निकाल देती है कि तू अब नाकारा है बोल के रिटायरमेंट होने के बाद, वो जो फुर्सत के औकात है वो इबादत के लिए है। दीन सीखने के लिए साल में दो महीने, बच्चों के लिए गर्मा का एक महीना, बड़ों के लिए रमज़ान का महीना। रमज़ान में देखो ऐसा जज्बा रहता,
ऐसा जज्बा रहता, तिलावत कुरान, समात कुरान, तर्जमा कुरान, वो जलसे, ये जलसे, ये जलसे, मस्जिदें भरी हुई, ऐसा मालूम होता है कि मुसलमानों पर जो है ना पूरे क्या निकल, रमज़ान के बाद पूरे औलिया की जमात निकलेगी मस्जिद से, बोले ऐसा। फिर देखो जो है ना रमज़ान के बाद देखो मस्जिदों से हम ऐसे गायब हो जाते हैं जैसे गधे के सर से सींग गायब हो गई, मतलब उसको सींग रहती नहीं, तो मतलब कभी आए ही नहीं थे, वैसा हो जाता मस्जिद में। तो बताना क्या है, तालीम के औकात क्या है जिंदगी में हमारे, तालीम का साल में दो महीने, बच्चों के लिए गर्मा का महीना, बड़ों के लिए रमजान का महीना, इबादत का महीना, इबादत के औकात क्या है रिटायरमेंट के बाद। वो भी अब ना उठने आता ना बैठने आता ना रुकू करने आता। मैं आपसे एक सवाल पूछ रहा हूं, आखिरी बात मैं आपसे पूछ रहा हूं, एक आदमी जिंदगी भर शादी नहीं किया, बुढ़ापा हो गया, बूढ़ा हो गया, हाथ पैर हिल रहे, बैठने नहीं आ रहा, उठने नहीं आ रहा, और अब बोल रहा कि एक मुशाते को बोल रहा मेरे को एक अच्छी बच्ची का रिश्ता देखो बोल के, अच्छी बच्ची शादी करना है मुझे, एक अच्छी बच्ची का रिश्ता देखो बोल के बोल रहा, तो मुशाता क्या बोलेगा, आप क्या बोलेंगे उस आदमी को, अरे खबर में पै रहा है आपे की शादी याद है, तो जिंदगी भर जवानी भर क्या करा, बुढ़ापे में शादी का पैगाम देखो बोल रहा, ये उम्र शादी करने की है, ये उम्र तो मस्जिद में अल्लाह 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 करने की है, आखिरत की तैयारी करने है, कि खबर की तैयारी करने की उम्र है, अब क्या शादी करता तू, शादी करके बीवी के हुकूक निभा भी सकता नहीं, और एक बूढ़ा हाथा पैरा हिल रहा गर्दन लड़ी, एक कंपनी में जाकर दरखास्त दे रहा मैं नौकरी करता हूँ बोल के, तो उनके क्या बोलता, क्या मैं रिटायरमेंट की उम्र में तनख्वाह नौकरी करने की बात कर रहे, ये भी कोई उम्र है। तो बताना मैं ये चाह रहा हूँ, जिस तरह बुढ़ापे में शादी करना ये नादानी है, बुढ़ापे में नौकरी की दरख्वास्त देना नादानी है, इसी तरह इबादत के लिए बुढ़ापे को इख्तियार करना यह भी नादानी है। जिस तरह जवानी शादी की उम्र है, जवानी नौकरी की उम्र है, इबादत के लिए भी जो है ना उम्र जो है ना वो जवानी है, बुढ़ापा नहीं होता। तो अगर आप बुढ़ापे में इबादत कर रहे हैं मत करो, नहीं में सिर्फ बुढ़ापे में मत करो, जवानी में भी करो। तो बुढ़ापे में आप इबादत कर रहे हैं तो आप उस आदमी की तरह है जो बुढ़ापे में रिश्ता भेज रहा है या बुढ़ापे में नौकरी की दरख्वास्त दे रहा है, जबकि उसके आज़ा जवाब दे चुके हैं, तो दुनिया उसे नादान के सिवा कुछ नहीं कहेगी। तो लिहाजा इबादत के लिए, आखिरत के लिए, आखिरी बुढ़ापे को इख्ती का वक्त मुतय्यन करना यह भी नादानी है, सिवाय अफसोस के आखिरत में हासिल होने वाला कुछ भी नहीं है। तो अलगर्ज अजीज़ान मोहतरम, ये चंद गुजारिशात थी, ये बातें थी, समझने की ज़रूरत है। आज खुद जो है ना हम भी अपनी इसलाह करें और इस्लामी अहकामात को पर अमल पैरा हो, इस्लामी तारीख हमारे असलाफ़ की ज़िंदगियों को देखें और अपने बच्चों को भी दिखलाएं ताकि हम उनकी भी तरबियत कर सकें और आने वाली नस्ल बेहतर हो सके। जब नौजवान कौम, अगर हमारी मुस्लिम नौजवान कौम अगर दीनदार होगी, इस्लाम की जो है ना दिलदादा होगी, तो फिर ऐसी कौम पैदा होगी, ऐसी कौम पैदा होगी कि फिर जो है ना वो आगे चलकर दुनिया पर इख्तदार करेगी या दुनिया में गालिब रहेगी और दुनिया में ये रहेगी। बनी इसराइल ने जब क्या किया, जो है ना कौम जब्बारीन से क्या है जंग का इनकार कर दिया, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सज़ा के तौर पर उनको 40 साल तक मैदान तीह में घूमते रहे वो लोग, भटकते रहे। उसके बाद वो 40 साल की भी क्या दौरान जो औलाद, जो नस्ल पैदा हुई, वो आगे चलकर कौम जब्बारीन से लड़कर वो फतहयाब हुई। तो हम ना सही, हमारी औलाद आगे चलकर इस्लाम का बोलबाला करे, इस्लाम की सरबुलंदी का सबब बने और जो है ना उम्मत मुस्लिमा और कौम और मुल्क के लिए फ़ायदा मंद साबित हो। कम से कम हमें जाते वक्त उनकी तो तरबियत करके जानी चाहिए ताकि हमारी ज़िंदगियां तो गुजर गई, ख़त्म हो गई, अब जो जो बचा कुचा है उसको समेट लें और अपनी औलाद को सही तरबियत दें ताकि जो है ना आगे चलकर जो है वो हमारी कौम, हमारी आखिरत के लिए भी बेहतर हो। मरने के बाद नमाज जनाजा तो कम से कम पढ़ सके और ख़त्म कुरान का जो है ना देकर दुआएं ख़त्म तो क्या करें वो पढ़ सके और हमारे लिए मगफिरत कर सके और हमारे लिए भी, खानदान के लिए भी और मुल्क व मिल्लत के लिए भी फायदा मंद क्या हो वो साबित हो और इस्लाम की एक बेहतरीन जो है ना तस्वीर कशी वो दुनिया के सामने पेश कर सके। वरना आए थे चले गए, आए शुमार नहीं, गए शुमार नहीं, आए खाए पिए चले गए, फिर ये कोई इंसानियत नहीं है और ये कोई जो है ना इस्लाम की तालीमात नहीं है और ये इस्लाम का मकसद नहीं है। दुनिया में आओ तो फिर एक जो है ना ऐसा बीज बोकर जाओ कि आपके जाने के बाद लोग उसके दरख्त से, उसके फल से, उसके फूल से, उसके साये से क्या करें इस्तेफा करते रहे, अपनी औलाद को ऐसी तरबियत दे। आखिर में अल्लाह ताला से दुआ है कि परवरदिगारा जो कुछ भी कहा गया उस पर अमल की तौफीक रफीक अता फरमा, इज्जत व आफियत की जिंदगी दे और ईमान पर हमारा खातिमा फरमा।
रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़दमों में हमारा हश्र फरमा, आपकी शफ़ात उज़्मा से हमको बहरवर फरमा, आपके दस्त मुबारक से जामे कौसर पीना नसीब फरमा, जन्नत में आपकी ग़ुलामी मईत और रिफाक़त नसीब फरमा। सल्लल्लाहु तआला वसल्लम अला खैरि खल्क़िही सय्यदिना मुहम्मदिन व आलिही व सहबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।